अजगर चाकरी शुरू में संत मलुकदास नास्तिक थे यानी ईश्वर के होने में उनका कतई विश्वास नहीं था उन्हीं दिनों की बात है उनके गांव में एक साधु आकर टिक गए। प्रतिदिन सुबह सुबह गांव वाले साधु का दर्शन करते और उनसे रामायण सुनते एक दिन मलुकदास भी पहुंचे उस समय साधु ग्रामीणों को राम की महिमा बता रहा था राम दुनिया के सबसे बड़े दाता है वे भूखों को अन्न नंगों को वस्त्र और आश्रयहीनों को आश्रय देते हैं साधु की बात मलुकदास के पल्ले नहीं पड़ी उन्होंने तर्क पेश किया क्षमा करे महात्मन यदि मैं चुपचाप बैठकर राम का नाम लू काम नहीं करूं, तब भी क्या राम भोजन देंगे धीरे धीरे खिसकता हुआ सूर्य पश्चिम की पहाड़ियों के पीछे चुप गया चारों तरफ अंधेरा फैल गया मगर न मलुकदास को भोजन मिला न वे पेड़ से ही उतरे सारी रात बैठे रहे दूसरे दिन, दूसरे दिन पहर सन्नाटे में मलुक दास को घोड़ों की तापों के आवाज सुनाई पड़ी वे सतर्क बैठ गए थोड़ी देर में चमकदार पोशाकों में कुछ राजकीय अधिकारी उधर आते हुए दिखे वे सभी पेड़ के नीचे घोड़ों से उतर पड़े लेकिन ठीक उसी समय जब एक अधिकारी थैले से भोजन का टिब्बर निकाल रहा था शेर की भयंकर दहाड़ सुनाई दी दहाड़ का सुनना था कि घोड़े बिदर कर भाग गए अधिकारियों ने पहले तो स्तब्ध होकर एक दूसरे को देखा फिर भोजन छोड़कर वे भी भाग गए मलुकदास पेड़ से यह सब देख रहा था वह शेर की प्रतीक्षा करने लगा मगर दहाड़ कर शेर दूसरी तरफ चला गया मलुकदास को लगा राम ने उसकी सुन ली है अन्यथा इस गौर जंगल में कैसे पहुंचता मगर मल्लुक तो ठहरे उत्तर कर भला भोजन क्यों करने लगे तीसरे पार के लगभग डाकुओं का एक दल उधर से गुजरा पेड़ के नीचे चमकादा चांदनी के बर्तनों में विभिन्न व्यंजनों के रूप में पड़े हुए भोजन को देख कर वे ठिटक गए डाकुओं के सरदार ने कहा भगवान की लीला देखो हम लोग भूखे हैं और इस निर्जन वन में सुंदर डिब्बों में भोजन रखा है निपट लें डाकू शक्की होते हैं एक साथी ने सावधान किया सरदार इस सुनसान जंगल में भोजन का मिलना मुझे तो रहस्यमय लग रहा है कहीं इसमें विष न हो तब तो भोजन लाने वाला आसपास कहीं छिपा होगा पहले उसे तलाशा जाए। सरदार ने आदेश दिया डाकू इधर उधर बिखरने लगे तब एक डाकू की नजर दास पर पड़ गए सरदार को बताया सरदार ने सिर उठाकर मलुकदास को देखा तो उसकी आंखें अंगारों की तरह लाल हो गईं। उसने घुड़क कर कहा अरे दुष्ट भोजन में विष मिलाकर तू ऊपर बैठा है चल नीचे उतर सरदार की कड़क आवाज सुनकर मल्लुकदास डर गया मगर उतरा नहीं वहीं से बोला क्यों मरते हो? भोजन में नहीं है झूठा है। सरदार के एक साथी ने कहा पहले पेड़ पर चढ़कर इसे भोजन कराओ झूठ सच का पता अभी चल जाता है आनंद फानंद में तीन चार डाकू भोजन का डिब्बा उठाए पेड़ पर चढ़ गए और छुरा दिखाकर मलुकदास को खाने के लिए विवश कर दिया मलुकदास ने भोजन कर लिया फिर नीचे उतरकर कर डाकू को पूरा किस्सा सुनाया डाकू ने उन्हें छोड़ दिया इस घटना के बाद वे पक्के ईश्वर के भक्त हो गए कहा पहुंचकर मलुकदास ने सर्वप्रथम जिस दोहे की रचना की वह आज भी प्रसिद्ध है अजगर करे न चाकरी पंच करें न काम मलुक कह का गए सबके दाता